آج احتجاجی دھرنے کا 76واں روز. چند لوگ جو روزانہ کبھی 3 لوگ آتے ہیں فٹ پاتھ پہ بیٹھ کے, وہ برائے نام جس کو وہ دھرنے کا نام دیتے ہیں اور لاؤڈ اسپیکر لے کے وہ یہاں پہ اسپیشلی اس ایریے میں جو باقی لوگ ہیں ان کو ڈسٹرب کرتے رہتے ہیں. شہید ہار اور شفقت ہار چھن لو, تم غدار پاکستان ہو اور ہم تم جیسے غدار کو یہاں سے نکال کے دب لیں گے. یہ شخص جو ہے بچوں کے منہ سے گالیاں دلواتا ہے لوگوں کو, بچوں کو استعمال کرتا ہے. مجرموں, رشوت خوروں, ان بدعنوانوں اور سفارت خانے میں آنے والے پاکستانیوں کے ساتھ, ماؤں بہنوں بیٹیوں کے ساتھ غنڈہ گردی کرنے والوں کو اب تک جیلوں کی سلاخوں کے پیچھے بند کیا گیا ہوتا. وہ کرمنل آدمی یہاں پہ ایمبیسی کو بلیک میل کرنے کی کوشش کر رہا ہے کیونکہ وہ ہیومن سمگلر ہے. لوٹ مار, گنڈا گردی, عورتوں اور بچوں کے ساتھ بد سلوکی پر پاکستانی قوم سے لمبا احتجاج ہے. وہ یہاں پہ ہمارے غریب پاکستانیوں کی لاشوں کا سوداگر بھی ہے. جو شخص ہے جو اس دھرنے کو لیڈ کر رہا ہے وہ پاکستان میں مطلوب ہے, وانٹیڈ ہے. ہیومن سمگلنگ, بلیک میلنگ اور اس طرح کے اور بہت سارے گناونی جرائم کے سلسلے میں وہ پاکستان میں مطلوب ہے. اس کے خلاف پاکستان میں کیسز رجسٹرڈ ہیں. وہ ایک کرمنل آدمی ہے, اس کا کاروبار یہی ہے کہ وہ لاشوں کے پیسے کھا کے اپنا گزر بسر کرتا ہے. مجھے تو شرم آتی ہے اس کو پاکستانی کہتے ہوئے. جتنا اس نے پاکستان کی بدنامی کی ہے اس ملک میں, اتنا شاید ہی کوئی اس دنیا میں کوئی پاکستانی کرتا ہوگا. السلام علیکم ناظرین, میرا نام ہے محمد فرحان ملک اور آپ دیکھ رہے ہیں ٹیلی ویژن ایتھنز گریس کی خصوصی ٹرانسمیشن. ہم اس وقت سفارت خانہ پاکستان ایتھنز یونان میں موجود ہیں. ٹیلی ویژن کی ٹیم یہاں پر آئی ہے اور جیسا کہ یہاں پر گزشتہ کئی دنوں سے دھرنا دیا جا رہا ہے سفارت خانہ پاکستان کے باہر, تو اسی سلسلے میں آج ہمیں وقت دیا ہے سیکرٹری سفارت خانہ جناب شفقت اللہ خان صاحب نے. ہم ان کے بہت مشکور ہیں کہ انہوں نے اتنے ہجوم ہے 7 سالہ قانون پہ لوگوں کو یہاں پر حکومت جو ہے وہ پیپرز دے رہی ہے اور اتنی رش کے باعث بھی انہوں نے آج ہمیں وقت دیا. وجہ یہی تھی کہ ہم ان سے کچھ دھرنے کے حوالے سے پوچھنا چاہتے تھے کہ ماجرا کیا ہے. سب سے پہلے تو میں آپ کا بہت بہت شکریہ ادا کروں گا سر کہ آپ نے ہمیں آج وقت دیا. زیادہ وقت آپ کا میں نہیں لوں گا, صرف میں اس لیے حاضر ہوا تھا کہ چند سوالات تھے میرے پاس, وہ میں آپ کے ساتھ ڈسکس کرنا چاہ رہا تھا. جیسے کہ سر سوار سے جمعے تک میں نے دیکھا کہ یہ 5 سے 10 12 افراد جو ہیں وہ دھرنے میں شریک ہوتے ہیں, پھر اس کے بعد اتوار کا دن آتا ہے وہاں پر وہ, کیونکہ یونان میں چھٹی کا دن ہے اور اسی سلسلے میں یہ بہت زیادہ یہاں پر فیملیز بھی میں نے دیکھی اور بچے بھی دیکھے. اور حیرانگی والی بات یہ میں پوچھنا چاہ رہا تھا آپ سے کہ میں یہ نہیں سمجھتا, حالانکہ میں نے جو دیکھا سفارت خانہ پاکستان میں کہ آپ نے بہت ہی اچھے طریقے سے فیملی سسٹم رکھا ہوا ہے ان کی ڈیلنگ میں. وہ آتے ہیں, ان کے لیے نہ ٹوکن ہے نہ کوئی لائننگ کا مسئلہ, آتے ہیں آپ اچھا ویلکم کرتے ہیں. تو میں پوچھنا آپ سے یہ چاہ رہا تھا کہ کیا یہ جو فیملیز اور بچے ہیں, کیا ان کے پاس پاسپورٹ نہیں ہے یا ان کی کوئی ہیلپ نہیں ہو رہی دھرنے میں اس لیے وہ آ رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, سب سے پہلے تو میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں کہ آپ تشریف لائیں اور اس جو آپ نے ایشو اٹھایا اس پہ میں آپ کو آگاہ کرنا چاہوں گا کیونکہ اس پہ بہت ساری غلط فہمیاں شاید لوگوں کے ذہنوں میں ہوں کہ یہ دھرنا ہے اور یہ چند لوگ جو روزانہ کبھی 3 لوگ آتے ہیں فٹ پاتھ پہ بیٹھ کے, وہ برائے نام جس کو وہ دھرنے کا نام دیتے ہیں اور لاؤڈ اسپیکر لے کے وہ یہاں پہ اسپیشلی اس ایریے میں جو باقی لوگ ہیں ان کو ڈسٹرب کرتے رہتے ہیں. تھوڑا سا میں بیک گراؤنڈ دینا چاہوں گا کہ یہ کون لوگ ہیں جو دھرنا دے رہے ہیں اور ان کے اصل مقاصد کیا ہیں یا احتجاج کر رہے ہیں. 2-3 لوگوں کو آپ دھرنا نہیں کہہ سکتے ہیں, اگر 2-3 لوگ روزانہ آئے تو اس کو آپ دھرنا تو نہیں کہہ سکتے ہیں. اور یہ آپ اس کی آن ریکارڈ تصویریں ہیں ہمارے پاس کہ 2-2 3-3 لوگ آ کے وہ احتجاج کر رہے ہیں. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جو شخص ہے جو اس دھرنے کو لیڈ کر رہا ہے وہ پاکستان میں مطلوب ہے, وانٹیڈ ہے.
ह्यूमन स्मगलिंग, ब्लैकमेलिंग और इस तरह के और बहुत सारे घनावने जराइम के सिलसिले में वो पाकिस्तान में मतलूब है। उसके खिलाफ पाकिस्तान में केसेस रजिस्टर्ड हैं। वो एक क्रिमिनल आदमी है, वो क्रिमिनल आदमी यहाँ पे एम्बेसी को ब्लैकमेल करने की कोशिश कर रहा है। उसने माजी में भी कोशिश की कि सफारत खाने को ब्लैकमेल करे वो सफारत खाने को ब्लैकमेल करे और उसकी मर्जी के मुताबिक हम काम करें, उसके गलत काम करें, क्योंकि वो ह्यूमन स्मगलर है और उसके इस तरह के दो नंबर काम बहुत सारे होते हैं। दूसरा, ना सिर्फ वो ह्यूमन स्मगलर है, वो यहाँ पे हमारे गरीब पाकिस्तानियों की लाशों का सौदागर भी है। उनके इंश्योरेंस के केसेस लेता है, यहाँ पे ग्रीक वकील है उसके साथ मिलजुल के वो केस लड़ता है और उनमें से जो फैमिली का हक बनता है वो हक ये मारता है। और इस तरह के बहुत सारे सबूत भी हैं और लोगों को मालूम है, ये हर किसी को पता है कि उसका कारोबार क्या है। उसका कारोबार यही है कि वो लाशों के पैसे खा के अपना गुजर बसर करता है। तीसरी बात ये है कि यहाँ पे उसके पास पासपोर्ट कोई नहीं है, यहाँ पे उसने पनाह ली हुई है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के खिलाफ। वो मुझे शर्म आती है उस शख्स को पाकिस्तानी कहते हुए, वो शख्स अपने आप को पाकिस्तानी कहता है और पाकिस्तान का नाम इस्तेमाल करता है, जबकि वही शख्स है, अगर उसको इतना ही पाकिस्तान से प्यार है तो पाकिस्तान जाए, मैं उसको आउट पास दूंगा, मैं वो पाकिस्तान जाए, वहां पे अदालत को फेस करे, पाकिस्तान में अपने केसेस फेस करे, उसके बाद जब वहां से वो क्लियर हो उसके बाद वो बात करे कि मैं पाकिस्तानी और मैं पाकिस्तान के लिए बात कर रहा हूं। पाकिस्तान से तो वो बात के यहां पे आया हुआ है, पाकिस्तान के कानून से, पाकिस्तान के इदारों से। माजी में उसके खिलाफ FIA की टीम भी यहां पर आई थी जो उसको डिपोर्ट करना चाहती थी, लेकिन यहां पे उसने सियासी पनाह ली, यहां पे उसने ये कहा कि पाकिस्तान में मुझे खतरा है, तो एक ऐसे शख्स का कोई हक नहीं बनता कि वो पाकिस्तान की बात करें। मुझे तो शर्म आती है उसको पाकिस्तानी कहते हुए। जितना उसने पाकिस्तान की बदनामी की है इस मुल्क में, इतना शायद ही कोई किसी दुनिया में कोई पाकिस्तानी करता होगा, नंबर एक ये बात। इसके अलावा जहां तक ये बात है, ये एहतजाज की बात है, मैंने बताया कि बुनियादी मकसद ये है कि, बल्कि मैं आपको ब्रीफली इस बारे में भी बता देता हूं कि क्या वजह है कि ये एहतजाज कर रहे हैं। ये जो लोग, जिन लोगों की डेथ हो जाती है, हमारे गरीब पाकिस्तानी होते हैं यहां पर, उनके लिए एक पावर ऑफ अटॉर्नी आती है पाकिस्तान से और वो एम्बेसी अटेस्ट करती है तो यहां की अदालत में एक्सेप्ट होती है वो पावर ऑफ अटॉर्नी। और सालों साल इस शख्स का ये कारोबार रहा है कि या खुद या अपने किसी करीबी शख्स के नाम फैमिली को ब्लैकमेल करके, जिस शख्स की डेथ हो जाती है उसकी पाकिस्तान में फैमिली को ब्लैकमेल करके, ये उनकी पावर ऑफ अटॉर्नी अपने बंदों के नाम या अपने नाम वो लेके फिर यहां पर वकील को देता है। और वकील जब केस जीत जाता है, एक्सीडेंटल केसेस की मैं बात कर रहा हूं कि फर्ज करें किसी की फैक्ट्री में हादसाती मौत हुई है, किसी के कार एक्सीडेंट में मौत हुई है, उस तरह के केसेस ये लेता है। जब वो केस जीत जाता है तो यहां के कानून के मुताबिक थोड़ा सा वकील का कमीशन होता है, लेकिन वो कानूनी कमीशन होता है। ये क्या करते हैं, ये अगर फर्ज करें, मैं वैसे मिसाल दे रहा हूं, अगर 60,000 यूरो फैमिली को मिलने हैं तो ये उसमें से फैमिली को 4-5,000 यूरो देंगे और बाकी पैसे खुद हड़प कर जाएंगे। फैमिली को क्या पता है कितने पैसे उनको मिलने हैं, ये इनका तरीका कार था। और उसमें जो रुकावट बनी है, वो रुकावट ये बनी है कि एम्बेसी ऑफ पाकिस्तान ने इस शख्स की, क्योंकि इसका कारोबार सबको पता है, इस शख्स की पावर ऑफ अटॉर्नी अटेस्ट करनी बंद कर दी है। ये जब पाकिस्तान से पावर ऑफ अटॉर्नी मंगवाता है तो वो यहां एम्बेसी से अटेस्ट होके कोर्ट में एक्सेप्टेबल है, वो हमने बंद कर दिए। ये इसको तकलीफ है, इसके जो मुआशी जरिया मुआश था, जो डेड बॉडीज के पैसे का आता था, हमने वो बंद कर दिए, ये इसको तकलीफ है। इसके अलावा ये चाहते हैं कि इनके गलत सही काम, क्योंकि एक ग्रुप है ये और ब्लैकमेलर्स का ग्रुप है, ह्यूमन स्मगलर्स और ब्लैकमेलर्स, इनकी हिस्ट्री है, इन पे पाकिस्तान में केसेस हैं, ना सिर्फ इस पे, इसके अलावा जो दूसरे इसके साथी हैं उन पे भी हैं। मेरा उसको मशवरा यही है कि वो आए, मैं उसको आउट पास दूंगा, जाए पाकिस्तान, वहां पे अदालत को फेस करे, वहां पे अपने आप को क्लियर करे और उसके बाद कोई बात करे पाकिस्तान की। तो सर आप, इसके अलावा मैं एक और बात कहना चाहूंगा इससे रिलेटेड। तो
تو یہ بنیادی ان کے احتجاج جو یہ کر رہے ہیں, بنیادی جو میں نے آپ کو وجوہات بتائیں وہ یہ ہیں, اس وجہ سے یہ احتجاج کر رہا ہے. نہ اس کے پاس پاکستان کا پاسپورٹ ہے, اور اس کا مجھے شرم آتی ہے جب یہ اپنے آپ کو پاکستانی کہتا ہے. ایک ایسا شخص جو پاکستان کی سب سے بڑی بدنامی کا باعث بن رہا ہے یونان میں, وہ شخص اپنے آپ کو پاکستانی کہتا ہے. سر وہ یہ ان کا یہ کہنا ہے کہ وہ دو سال سے مسلسل مذاکرات کر رہے تھے یا کوشش کر رہے تھے مذاکرات کی, لیکن آپ کی طرف سے کوئی پازیٹیو ریزلٹ انہیں نہیں ملا کہ آپ مذاکرات کی طرف آئے. اچھا, پہلی بات تو میں یہ کروں گا, ایک میں یہاں پہ کلیریفیکیشن کر لوں کہ یہ جس طرح اپنے آپ کو پیش کرتے ہیں نا کہ یہ ساری کمیونٹی کو ریپرزینٹ کرتے ہیں, یہ ساری کمیونٹی کو ریپرزینٹ نہیں کرتے ہیں. پاکستان کمیونٹی اتحاد جو ان کی ایک تنظیم کا نام ہے, پاکستان کمیونٹی اتحاد, یہ یونان میں کوئی 20 سے زیادہ ویلفیئر تنظیمیں ہیں. ان ویلفیئر تنظیموں میں سے یہ ایک تنظیم ہے, یہ سب کی نمائندہ تنظیم نہیں ہے. یہ ایک میں کلیریفیکیشن کر لوں. یہ اپنے آپ کو پیش اس طرح کرتے ہیں کہ ہم سارے پاکستانی کمیونٹی کے نمائندے ہیں, بالکل بھی ایسی بات نہیں ہے. یہ ساری کمیونٹی کے نمائندے نہیں ہیں, بے شمار تنظیمیں ہیں یہاں پر, سیاسی بنیاد پہ بے شمار تنظیمیں ہیں, سماجی بنیاد پہ ہیں, کلچرل بنیاد پہ ہیں, ویلفیئر بنیاد پہ ہیں, بے شمار تنظیمیں ہیں جن میں سے یہ ایک تنظیم ہے, اور اس تنظیم میں صرف چند ایک گنتی کے 3-4 یا 2-3 لوگ ہیں جن کو پرابلم ہے. وہ یہ اپنے آپ کو پیش کرتے ہیں کہ ہم ساری کمیونٹی کو ریپرزینٹ کرتے ہیں, ایک تو یہ بات ہے. دوسری بات, جہاں تک یہ کہتے ہیں کہ ہم نے مذاکرات کی کوشش کی, وہ مذاکرات انہوں نے کوئی نہیں کیا ہمارے ساتھ. ہمارے دروازے پہلے بھی کھلے تھے اور آج بھی کھلے ہیں, لیکن جو یہ الزامات لگاتے ہیں کوئی ثبوت تو لے کر آئے ہمارے پاس, کوئی تو ایک ثبوت ہمارے پاس لے کر آئے. آج تک یہ صرف باتیں کرتے رہے, انہوں نے باتیں کی ہیں. ان کو جو ان میں سے ایک صاحب ہیں جو ایمبیسی پہلے بھی آئے تھے, ان کو میں نے کئی مرتبہ کہا تھا, کہا ہوا ہے کہ آپ ہمیں ہماری مدد کریں, اگر فرض کریں باہر کو کرپشن کرتا ہے ایمبیسی کے نام پہ, اس کو میں نے کئی مرتبہ کہا ہے کہ آج تک آج کل موبائل اور اس کا دور ہے, آپ ریکارڈ کریں, آپ ہماری مدد کریں, ہمیں آئیڈینٹیفائی کرنے میں کوشش کریں کہ کون لوگ جو ایمبیسی کے نام پہ باہر اگر کوئی کسی سے رشوت لیتا ہے, جو کہ ان کے بقول ان کے یہ جو بات کرتے ہیں, اگر کوئی لیتا ہے تو ان کی شناخت کریں, اس میں ہماری مدد کریں, لیکن یہ نہیں آئے. میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ ان کا مقصد یہ نہیں ہے کہ رشوت ہے یا نہیں ہے, ان کے کچھ اور مقاصد ہیں, یہ ان مقاصد کو پورا کرنا چاہتے ہیں, یہ چیز ہے. اور سر فیملیز کے بارے میں پوچھنا چاہوں گا کہ وہ بھی میں نے دیکھی ہیں سنڈے کے دن اسپیشلی, ان کی وہ بچے بھی آئے ہوئے تھے, فیملیز بھی آئی ہوئی تھی, انہیں تو آپ فیملیز کے لیے تو آپ نے اتنی زیادہ سہولیات رکھی ہوئی ہیں کہ وہ تو آتی ہیں اور سیدھا اوپر آپ ایمبیسی بلا بغیر کسی ٹوکن لیے بغیر کسی لائن میں کھڑے ہوئے وہ ایمبیسی میں آتی ہیں, میں نے یہ دیکھا ہے. لیکن دھرنے میں جانے کی آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ سمپل سی وجہ ہے, ویسے جس طرح آپ نے بتایا کہ فیملیز کو ہم نے بغیر اپائنٹمنٹ کے ان کا ہم کام کرتے ہیں, باقی لوگوں کے لیے اس طرح نہیں ہوتا, کیونکہ فیملیز کی ہم خواتین کی ہمیشہ سے ہم رسپیکٹ کرتے ہیں, بچوں کی کرتے ہیں, جو بھی فیملیز ہیں اور کرتے رہیں گے. ان کو ہم بغیر اپائنٹمنٹ کے وہ آتے ہیں, ان کا کام ہوتا ہے فیملیز کا, اور ان کو کبھی کوئی پرابلم نہیں ہوئی ہماری طرف سے, ایک تو یہ چیز ہے. اب آپ کا سوال یہ کہ وہ کیوں آتی ہیں کچھ فیملیز, کچھ فیملیز وہ اس لیے آتی ہیں کہ یہ جو ان کا ایک لیڈر ہے نام نہاد, اس کی اپنی فیملی بھی یہاں پر ہے, تو وہ اپنی فیملی کو لے کے مختلف گھروں میں جاتا ہے, اور کچھ اس کی فیملی کے دوست وغیرہ ہیں جو اس کے ساتھ ان کو وہ کنوینس کرتے ہیں, یا ان کی دوستی کی وجہ سے وہ ان کے ساتھ آتے ہیں. تو وہ یہاں پر احتجاج میں اتوار والے دن جب چھٹی ہوتی ہے تو وہ اس میں شرکت کرتے ہیں. لیکن یہاں پہ ایک اور چیز میں جو کہ انتہائی قابل افسوس ہے, اور مجھے افسوس اس بات کا ہوتا ہے کہ چھوٹے بچوں کو یہ شخص جس کے بارے میں میں نے آپ کو ہسٹری بتائی, یہ ایک شخص چھوٹے بچوں کو اس مقصد کے لیے استعمال کرتا ہے. کوئی بھی عقل مند آدمی, کوئی بھی سمجھدار آدمی کبھی بھی بچوں سے غلط قسم کے نعرے نہیں لگوائے گا,
कभी उनको इस तरह की जगह पे नहीं ले जाएगा, गाली नहीं दिलवाएगा। ये शख्स जो है बच्चों के मुंह से गालियां दिलवाता है लोगों को, बच्चों को इस्तेमाल करता है। तो इससे आप अंदाजा लगा लें कि इस शख्स का जहनी लेवल कितना गिर चुका है और इसका जहनी तवाजुन कितना खराब हो चुका है इस एक शख्स का। मेरे ख्याल में तो इस एक शख्स को इलाज की जरूरत है, इसको किसी मेंटल डॉक्टर के पास जाने की जरूरत है। वजह उसकी ये है कि ये अब इतना गिर चुका है कि छोटे बच्चों को भी अपने मकसद के लिए इस्तेमाल करने से दरेग नहीं करता, उनको भी ये एहतजाज में ना सिर्फ लेकर आता है, उनसे ऐसी बातें कहलवाता है कि हम तो कभी सोच भी नहीं सकते कि हम अपने बच्चों से इस तरह की बात करवाएंगे, चाहे कुछ भी हो जाए। बच्चों का जहन नापुख्ता जहन होता है, आप उससे ये नाकाबिले फहम बात है। लेकिन फिर मैं वही कहूंगा कि इस शख्स का जहनी तवाजुन इस हद तक खराब हो चुका है, इसको इलाज की जरूरत है। ठीक है सर। अच्छा, पहले जैसे आपको पता है टोकन सिस्टम था और उसके बाद अभी नीचे लाइनिंग सिस्टम हो गया है। अब यहां पर भी पहले भी लोग गिला कर रहे थे, अब भी लोग गिला कर रहे हैं कि भाई रात को उनको सारी रात रहना पड़ता है इधर और सुबह और कई डील होते हैं कई नहीं होते। क्या इसमें एक मखसूस तादाद है पासपोर्ट की जो आप बना सकते हैं, या क्योंकि प्रॉब्लम्स आप दोनों तरफ से फेस कर रहे हैं, पहले टोकन की वजह से भी प्रॉब्लम था, अब भी प्रॉब्लम हो रहा है, इस चीज को आप कैसे समेटेंगे? अभी इसमें जो आप रश देख रहे हैं उसकी दो वजूहात है। एक तो यह है कि यहाँ पे जो नया कानून आया जिसके तहत अगर 7 साल का सबूत हो किसी के पास तो उसको यहाँ पे लीगलाइज हो सकता है, वो दूसरे लफ्जों में उसको पेपर मिल सकते हैं यहाँ पे। एक तो ये वजह है रश बढ़ने के। दूसरा ये है कि जो मैनुअल पासपोर्ट है हाथ से लिखे हुए पासपोर्ट, वो 23 नवंबर को, उसके बाद लोग उस पर ट्रैवल नहीं कर सकेंगे, एयर ट्रैवल नहीं कर सकेंगे, वो जहाज में सफर नहीं कर सकेंगे उस पासपोर्ट पे। तो उस वजह से भी जितने भी लीगल लोग हैं वो चाहते हैं कि उनका अगर मैनुअल पासपोर्ट है वो उसको एमआरपी पासपोर्ट बना लें, ताकि उनको कभी जाना हो पाकिस्तान तो उस सिलसिले में उनको तकलीफ ना हो, उनको मसला ना हो। तो इन दो वजूहात की वजह से हमें काफी ज्यादा रश का सामना करना पड़ रहा है। अब इसमें जिस तरह आपने कहा कि पहले हमारे पास अपॉइंटमेंट सिस्टम था और वो हमने क्यों खत्म किया, उसकी रीजन ये थी कि रश ज्यादा होने की वजह से अपॉइंटमेंट काफी दूर चले गए थे। हाँ, मतलब एक टाइम इस तरह था कि आज अगर जो कोई बंदा अपॉइंटमेंट ले रहा है तो 6 महीने बाद उसको अपॉइंटमेंट मिल रही थी, 7 महीने बाद मिल रही थी, 8 महीने बाद मिल रही थी, वो काफी दूर टाइम बढ़ गया। तो टाइम बढ़ने की वजह क्या है? सिंपल सी वजह है कि यहाँ पे हमारे पास कैपेसिटी कम है। हम रोजाना एक महसूस तादाद में पासपोर्ट बना सकते हैं, एमआरपी पासपोर्ट, और उससे ज्यादा हम नहीं बना सकते हैं। फर्ज करें हम 60 पासपोर्ट बना सकते हैं एक दिन में, और हमारे पास 200-250 बंदा आता हो रोजाना, तो आप उसे अंदाजा लगा लें। फिर बाकी लोग को आप टाइम देते रहेंगे, और रोजाना अगर इतने ज्यादा लोग आते रहेंगे तो वो टाइम काफी दूर होता जाएगा। तो वो अपॉइंटमेंट सिस्टम में ये प्रॉब्लम आ रही थी। उसमें बहुत सारे लोगों को ये प्रॉब्लम थी कि किसी का फर्ज करें कोई जेन्युइन मसला भी था तो उसको इंतजार करना पड़ता था, और वो मुश्किल होता था उसके लिए कि वो 6 महीने 8 महीने इंतजार करे, जबकि उसका पासपोर्ट जल्दी खत्म हो गया है या गुम गया है या कोई और प्रॉब्लम हो गई है। तो वो बगैर पासपोर्ट के वो कैसे यहाँ पे फिर सकता है? अगर लीगल बंदा है तो वो अगर उसका पासपोर्ट के साथ कोई प्रॉब्लम हो गई है या उसका कोई पाकिस्तान उसने जाना है, इमरजेंसी है या इस तरह के मसाइल, तो इस वजह से हमने फिर ये किया कि, और लोगों काफी शिकायत थी इस वजह से, लोग चाहते थे कि नहीं हमें हम एम्बेसी आए और हमारा काम हो, जिस दिन हम आए, अगर आज नहीं है तो कल हो जाए परसों हो जाए, लेकिन हमें जल्द से जल्द पासपोर्ट मिल जाए। तो वो लोगों को शिकायत थी, उस वजह से फिर हमने लोगों के इसरार पे फिर हमने ये किया कि हमने वो अपॉइंटमेंट सिस्टम खत्म किया। हमने ये किया कि लोग लाइन बनाए नीचे सुबह, और जितने भी हम कर सकते हैं, फर्ज करें 100 लोग हैं और अगर हम 60 या 70 कर सकते हैं तो वो कर लें, और बाकी जो है वो फिर नेक्स्ट डे आए, नेक्स्ट डे फिर एक और नई लाइन बने। तो ये हमने कोशिश की ट्राई करने की इसको, लेकिन थोड़े से मसाइल हैं, लेकिन उन मसाइल हल करने के लिए हमने क्या किया है वो मैं आपको बताना चाहूंगा। हमने अपनी गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट की है कि आप हमें मजीद स्टाफ भेजे यहाँ पे, क्योंकि हमारे पास रश बढ़ गया है, और उम्मीद है कि हमने 2-3 दफा अप्रोच किया है अपनी गवर्नमेंट को, उम्मीद है बहुत जल्द उसके बारे में कुछ ना कुछ हो जाएगा और ये मसला हल हो जाएगा। एक तो ये चीज है। दूसरा ये है कि
यहाँ पे हमारे पास स्पेस का भी मसला है और इस वजह से भी लोगों को तकलीफ होती है क्योंकि ये छोटी जगह में एम्बेसी है, काफी छोटी है, उस लिहाज से जितने हमें रश को फेस करना पड़ता है। तो कुछ अरसे बाद इंशाल्लाह हमने नई बिल्डिंग लेने के प्रोसेस में है, वहां पे हम शिफ्ट हो जाएंगे, वहां पे बड़ी जगह होगी लोगों के बैठने के और ये जो मसाइल हैं काफी हद तक ये मसाइल खत्म हो जाएंगे। सर आप ये समझते हैं कि लोगों की रश बढ़ने की वजह से क्या ये भी वजह हो सकती है कि लोग सब पहले तवज्जो नहीं देते पासपोर्ट बनवाने में और जब सुनते हैं इमिग्रेशन की या कानून में उन्हें कोई लचक मिल रही है तो वो एकदम से इकट्ठे हो जाते हैं, ये भी एक वजह बन सकती है? डेफिनेटली ये वजह तो है, ये हमारे बदकिस्मती से बदकिस्मती है हमारी कि हमारे हम लोग यही करते हैं कि जब तक जरूरत ना हो तो उस वक्त हम कोई कोशिश नहीं करते हैं। तो ये हमारे लोग भी इस तरह करते हैं, ऐसे ऐसे केसेस हैं, पांच पांच सात सात साल वो इधर रहे हैं यूनान में लेकिन उन्होंने कभी पासपोर्ट बनाने की जहमत गवारा नहीं की, वो बाहर किसी गांव में काम करते रहे, किसी जजीरे में काम करते रहे। अब जब वो सुनते हैं कि कानून आ रहा है तो वो एकदम से सारे लोग फिर एम्बेसी के पास आते हैं कि हमें पासपोर्ट चाहिए। आप पांच छह साल सात साल आठ साल आप यूनान में काम कर रहे हैं, आपको पास पासपोर्ट तो होना चाहिए, किसी वक्त भी कोई कानून आ सकता है जो आप लीगलाइज हो। तो ये एक रीजन तो है इस चीज की। हमें मैं तो यही पैगाम देना चाहूंगा अपने लोगों को कि जब भी उनको मौका मिले, जब वो यहाँ पर हो तो वो अपना पासपोर्ट वक्त पे बनाए और ताकि उनको बाद में मुश्किल का सामना ना करना पड़े। सर आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आखिर में मैं चाहूंगा कि आप अपनी यहाँ पर जो मुकीम है तरकीन खसूस पाकिस्तान कम्युनिटी उनके लिए एक मैसेज अगर आप देना चाहें तो। मैसेज बस यही है कि जिस काम के लिए वो यहाँ पर आए हैं मेहनत मजदूरी के लिए और पाकिस्तान में अपनी फैमिलीज को सपोर्ट करने के लिए, उस काम पे तवज्जो दें, मेहनत करें, ईमानदारी से काम करें, मुल्क का नाम रोशन करें। अगर वो अच्छा किरदार अच्छा करेक्टर यहाँ पे शो करेंगे तो उससे पाकिस्तान की नेकनामी में इजाफा होगा, अगर वो गलत काम करेंगे तो उससे मुल्क की बदनामी होगी। तो मैं यही पैगाम दूंगा कि अच्छे काम करें यहाँ पे, मेहनत से अपना काम करें ताकि यहाँ पे जो एक पाकिस्तानियों की इज्जत है, पाकिस्तान की इज्जत है, वो ऊंची रहे और जो कुछ गलत किस्म के लोगों की वजह से जो मुल्क की बदनामी हो रही है या जिनकी वजह से हुई है, ताकि वो इमेज जो है जो हमारा खराब हुआ है इस तरह के इंसानी स्मगलरों और लाशों के सौदागरों के हरकतों की वजह से या और जो लोग हमारे कुछ लोग बदकिस्मती से अगर गलत काम करते हैं तो अच्छे काम करके उस इमेज को बेहतर करने की कोशिश करें। मेरा यही मैसेज है कि ईमानदारी से अपना काम करें और इंशाल्लाह उनको कामयाबी नसीब होगी। दूसरा मैं ये कहना चाहूंगा कि सफारतखाने में हमारे कौंसलर हाल में एक कंप्लेंट बॉक्स रखा हुआ है हमने, अगर किसी को कोई भी शिकायत हो हमारे सफारतखाने के अमले से, जो मेरा स्टाफ है, अगर उसे कोई शिकायत हो, किसी को कभी हो सकती है अगर किसी को हो तो वो उसमें अपने लिख के हमें उस कंप्लेंट बॉक्स में डाल दें, वो हम चेक करते हैं रेगुलरली, मैं चेक करता हूं उसको। दूसरा अगर किसी से बाहर फर्ज करें कोई किसी सफारतखाने में किसी काम के सिलसिले में कोई अगर पैसे तलब करे या कोई शख्स हो जो उनको पता हो कि वो गलत काम कर रहा है एम्बेसी के नाम पे, तो वो बराए मेहरबानी उसको हमारे कंप्लेंट बॉक्स में, या तो वो आके मुझसे भी मिल सकते हैं या अगर मुझसे अगर वो खुद सामने ना आना चाहे तो कंप्लेंट बॉक्स में अपनी शिकायत वो वहां पे डाल सकते हैं। नाज़रीन आपने सुना कि जैसे सेक्रेटरी सफारतखाना जनाब शफीकुल्लाह खान साहब ने अभी गोशे गुजार किया सबके लिए कि अगर आप देखते हैं कि किसी फर्द को वो मनफी सरगर्मी में मुलाफिस है तो आप बगैर किसी हिचकिचाट के आप इन्फॉर्म कर सकते हैं वैसे, क्योंकि आपको पता है कि सात साल सबूत पे अभी बहुत ज्यादा रश बना हुआ है और लोग पासपोर्ट के सिलसिले में नीचे इकट्ठे हो जाते हैं तो बहुत मसरूफ है सफारतखाना का अमला भी, इसलिए अगर आप देखते हैं कि कोई किसी किस्म भी प्रॉब्लम है तो इन्होंने फरमाया कि आप बिला हिचकिचाट आप इनसे राबता कर सकते हैं। नाज़रीन फिल वक्त के लिए इतना ही, ऑन टेलीविजन की टीम को एथेंस ग्रीस से इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज। तो
आज एहतजाजी धरने का 76वां रोज। चंद लोग जो रोजाना, कभी तीन लोग आते हैं फुटपाथ पे बैठ के, वो बराए नाम जिसको वो धरने का नाम देते हैं, और लाउड स्पीकर लेके वो यहाँ पे स्पेशली इस एरिए में जो बाकी लोग हैं उनको डिस्टर्ब करते रहते हैं। और सुन लो, तुम गद्दार का किसान हो और हम तुम जैसे गद्दार को यहाँ से निकाल के रख लेंगे। ये शख्स जो है बच्चों के मुंह से गालियां दिलवाता है लोगों को, बच्चों को इस्तेमाल करता है। इन मुजरमो, इन रिश्वत खोरों, इन बदगुमानों और सफारत खाने में आने वाले पाकिस्तानियों के साथ, माओ बहनों बेटियों के साथ गुंडागर्दी करने वालों को अब तक जेलों की सलाखों के पीछे बंद किया गया होता। वो क्रिमिनल आदमी यहाँ पे एम्बेसी को ब्लैकमेल करने की कोशिश कर रहा है क्योंकि वो ह्यूमन स्मगलर है। लूटमार, गुंडागर्दी, औरतों और बच्चों के साथ बदसलूकी पर पाकिस्तानी कौम सरापा एहतजाज है। वो यहाँ पे हमारे गरीब पाकिस्तानियों की लाशों का सौदागर भी है। जो शख्स है जो इस धरने को लीड कर रहा है वो पाकिस्तान में मतलूब है, वांटेड है। ह्यूमन स्मगलिंग, ब्लैकमेलिंग और इस तरह के और बहुत सारे घिनौने जराइम के सिलसिले में वो पाकिस्तान में मतलूब है। उसके खिलाफ पाकिस्तान में केसेस रजिस्टर्ड हैं। वो एक क्रिमिनल आदमी है, उसका कारोबार यही है कि वो लाशों के पैसे खा के अपना गुजर बसर करता है। मुझे तो शर्म आती है उसको पाकिस्तानी कहते हुए। जितना उसने पाकिस्तान की बदनामी की है इस मुल्क में, इतना शायद ही कोई इस दुनिया में कोई पाकिस्तानी करता होगा।